हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? आई थिंक सब बेस्ट हो। मेरा आवाज़ आपको सुनाई दे रहा है? आई डोंट नो सुनाई दे रहा है कि क्या, क्योंकि वॉइस बहुत डाउन हो चुकी है और पकड़ा हुआ है। सो अभी मॉर्निंग का टाइम है, तो हमने ना जस्ट अभी नींद से उठे हैं और सोच बहुत गला बैठा है और कब भी हमको ऐसे लग रहा है, तो हमने सोचे ना क्यों ना हम वीडियो बना लें इसके लिए। अगर कफ होगा तो मैं दिखा सकती हूँ कि फिर वही वाला क्लीन वाला कटोरी ये हमने ना कफ के लिए रख ली है, क्योंकि कफ होता है ना कभी, तो ये वाला कटोरी हम यूज़ करते हैं। तो चलो देखती हूँ कितना मतलब कफ है कि नहीं। कल का जैसे मोटा वाला है, मोटा कफ है। देखो नीचे, देखो, देख पा रहे हो? कफ है, बहुत यहाँ पे मोटा कफ है। अब देखो नीचे, दिख रहा है? कल से थोड़ा कम है, क्योंकि हमने ना कोई दवाई नहीं ली है। बस जो बुखार का दवाई था हमने ली थी, बहुत बुखार हुआ था, बुखार भी हुआ था, सर्दी खांसी, उसके लिए हमने बस दवाई लिए थे। और उसकी मतलब कोई चीज़ के लिए, कफ उफ के लिए कुछ दवाई नहीं लिए थे। देखो ऐसे है। देखिए कितना सारा कफ जमा हो गया है। देखते हैं और निकालने का कोशिश करते हैं, गला साफ करते हैं। कफ जम गया है। और पता नहीं होगा कि क्या, फिर भी एक बार ट्राई कर लेते हैं। निकला। बस इतना ही था। और तो गला में ना बहुत आवाज़ हो रही है, मतलब आवाज़ तो निकल नहीं रहा है, दर्द हो रहा है यहाँ पे। तो ठीक है, देखो इतना हुआ है। चलो फिर भी हम फ्लैश कैमरा करके दिखा देते हैं। ये वाला देखो, ये वाला कितना हुआ है। तो चलो गाइस, अगर वीडियो अच्छा लगा तो
बताना, लाइक सब्सक्राइब करना। ठीक है, मेरा चैनल में, यूट्यूब चैनल में सब्सक्राइब कर देना। तो टेक केयर, बाय बाय।